घर में भी कोई ऐसे मुंह खोल के सोता है क्या? शायद आप खुद भी ऐसे ही सोते हैं। रात में नींद टूटना, सुबह उठ के थकान और बहुत सारे माउथ प्रॉब्लम्स की वजह यही है। इसका बेस्ट सोल्यूशन ब्रेथ फिक्स का ये माउथ क्लॉस्ट्रोफोबिक लोगों के लिए स्पेशली डिजाइन किया गया एयर फ्लो अलाउ करता है लेकिन फोर्सफुली लेजर ब्रीदिंग प्रमोट करता है। बहुत इजी टू यूज है, स्किन फ्रेंडली एडहेसिव के साथ आता है, पूरी रात सिक्योर फिट। इसको यूज करने से आप नेक्स्ट डे बिल्कुल फ्रेश फील करेंगे। वेरी अफोर्डेबल। टाइप लिंक टू ऑर्डर। घर में भी कोई ऐसे मुंह खोल के सोता है क्या? शायद आप खुद भी ऐसे ही सोते हैं। रात में नींद टूटना, सुबह उठ के थकान और बहुत सारे माउथ प्रॉब्लम्स की वजह यही है। इसका बेस्ट सोल्यूशन ब्रेथ फिक्स का ये माउथ क्लॉस्ट्रोफोबिक लोगों के लिए स्पेशली डिजाइन किया गया एयर फ्लो अलाउ करता है लेकिन फोर्सफुली लेजर ब्रीदिंग प्रमोट करता है। बहुत इजी टू यूज है, स्किन फ्रेंडली एडहेसिव के साथ आता है, पूरी रात सिक्योर फिट। इसको यूज करने से आप नेक्स्ट डे बिल्कुल फ्रेश फील करेंगे। वेरी अफोर्डेबल। टाइप लिंक टू ऑर्डर।